दोस्तों, स्वागत है आपका डिफाइन टेक चैनल पे। तो आज हम अनबॉक्स और रिव्यू करने वाले हैं एक बजट मैकेनिकल कीबोर्ड। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, इस ज़बरदस्त मैकेनिकल कीबोर्ड का नाम है ज़ीब्रोनिक्स मैक्स प्रो। ये कीबोर्ड इस कंपनी का बहुत ही प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड है। तो दोस्तों, चलिए अनबॉक्स करते हैं। तो ये है ज़ीब्रोनिक्स मैकेनिकल कीबोर्ड का बॉक्स। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। तो यहाँ पे हमें कुछ पेपर वर्क मिल जाता है जो कि हम बाजू रखने वाले हैं। इस कीबोर्ड का वायर आपको 1.8 मीटर लंबा है और ड्यूरेबल है, और इसका बेस आपको हैवी ड्यूटी मेटल प्लेट से बना हुआ है जो कि आपको 1.3 kg का वेट है। हाँ, हमें डायरेक्ट सिर्फ एक कीबोर्ड ही दे रहे हैं जो कि आपको साइड से फोम के साथ कवर हुआ है, और यहाँ पे इन लोगों ने इस कीबोर्ड को एक प्लास्टिक के केस से कवर किया हुआ है। ये बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों, ये है ज़ीब्रोनिक्स का मैकेनिकल कीबोर्ड ज़ीब्रोनिक्स मैक्स प्रो, जो कि लगभग ज़्यादा वज़न है। ये अच्छी बात है क्योंकि आप जब भी टाइप करते हो तो ये कीबोर्ड इधर उधर नहीं हिलता है। इसका बेस आपको हेवी ड्यूटी मेटल के साथ आ जाता है। दिखने में रफ एंड टफ दिख रहा है। मुझे तो ये कीबोर्ड बहुत ही पसंद आ गया है। ये कीबोर्ड रेड ड्रैगन वैस्यू को टक्कर दे सकता है, जिसका प्राइस लगभग सेम ही है। ये एक फुल साइज मैकेनिकल कीबोर्ड है जिसमें आपको 104 कीज देखने को मिलेंगे, जो आपको डस्ट प्रूफ ब्लू स्विचेस के साथ आता है। इस कीबोर्ड में आपको नम पैड भी देखने को मिलेगा। RGB बैकलाइट भी है। इस कीबोर्ड में आपको 12 मल्टीमीडिया कीज मिलते हैं जो कि आप फंक्शन कीज से यूज कर सकते हैं। इसमें आपको 18 RGB लाइटिंग मोड्स मिलते हैं, 6 LED ब्राइटनेस लेवल्स के साथ और 5 LED स्पीड मोड के साथ आता है। ये कीबोर्ड आप विंडोज़, मैक और लाइनक्स के ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। इस कीबोर्ड में आपको 3 LED स्टेटस मिलते हैं जो कि नमपैड, कैप्स लॉक और स्क्रॉल लॉक के लिए है। इस कीबोर्ड को यूज़ करने के लिए आपको कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा, जो कि सिर्फ प्लग एंड प्ले डिवाइस है। ये कीबोर्ड में आपको वोइट्यूमो डस्ट प्रूफ ब्लू स्विचेस यूज़ किए हुए हैं जो कि आपको चेरी MX ब्लू में यूज़ करते हैं। एक की से दूसरे की के बीच आपको 4 mm का डिस्टेंस मिलता है। इस कीबोर्ड को यूज़ करते वक्त आपको क्लिकी साउंड्स और टैक्टाइल फील मिलता है जो कि आपको चेरी MX ब्लू के स्विचेस के साथ मिलता है। RGB लाइटिंग इफेक्ट चेंज करने के लिए आपको फंक्शन की के साथ INS की, होम की, पेज अप की, डिलीट की, एंड की और पेज डाउन की बटन को यूज़ करना पड़ेगा। अब प्रोस और कॉन्स को देखते हैं इस कीबोर्ड में। फर्स्ट पॉइंट, ड्यूरेबल बिल्ड और सिंपल डिज़ाइन है इसका। सेकेंड पॉइंट, डबल इंजेक्शन की कैप्स। और थर्ड पॉइंट आपको वोइट्यूमो डस्ट प्रूफ ब्लू स्विचेस, क्लिकी और टैक्टाइल फीलिंग के लिए। फोर्थ पॉइंट, इसमें आपको नमपैड भी मिलता है जो कि बहुत ही कम मैकेनिकल कीबोर्ड में देखने को मिलता है। फिफ्थ पॉइंट, ब्राइट RGB बैकलाइटिंग और 18 इफेक्ट्स के साथ आता है। अगर कॉन्स को देखते हैं तो आपको नॉन रिमूवेबल USB केबल है, और इसमें आपको डेडिकेटेड मल्टीमीडिया कंट्रोल कीज भी नहीं मिलते हैं। ये कीबोर्ड आपको 4831 रुपीज़ में फ्लिपकार्ट में और 3300 रुपीज़ में अमेज़ॉन में आपको अवेलेबल है।
जिसके लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों, ये था Zebronics Max Pro मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। मुझे तो ये कीबोर्ड बहुत ही पसंद आया और ये कीबोर्ड बजट में भी आता है। इस बजट में आपको कोई दूसरा कीबोर्ड नहीं मिलता है जिसमें आपको ये सारे फीचर्स हो। तो अगर आप एक हैवी गेमर हो तो आपको ये कीबोर्ड ज़रूर लेना पड़ेगा, क्योंकि आप बहुत ही मज़े से गेम खेल सकते हैं। Zebronics कंपनी वालों ने दावा किया है कि एक की आपको 15 मिलियन क्लिक्स तक दे सकता है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। पर आपको इस बॉक्स में कोई भी की कैप नहीं मिलता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए डिफाइन टेक चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।